अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शाह तो वेखते मैंने अजमल टीवी हासिलपुर। दो जनाब कबड़ा बकरियां माशाल्लाह लेके आए भाइयों से, बहुत ही कमाल दिया बकरियां माशाल्लाह, बहुत ही कमाल दियाँ। पहले नंबर वाली बकरी जनाब चेक करो, वाइट मक्खी चीनी माशाल्लाह 4.5 महीने की गबन जनाब, बहुत ही कमाल का माशाल्लाह जानवर है जनाब। हकीकत है किसी फार्म से होता 2-2.5 लाख जनाब एक बकरी का रेट कर दे। बाकी माशाल्लाह कलर चेक करो, बहुत ही माशाल्लाह कमाल का कलर है जनाब। दुआ सुआ सुनती पई है, 15 तो 20 दिन जनाब सूण लेंदी है ये जनाब। यदा हवाना चेक करो माशाल्लाह। बाकी नकौड़ा फेस भी बेहतरीन जनाब, बैग चपटे सिंह कान भी माशाल्लाह बेहतरीन, लंबे और चौड़े नकौड़े फेस वाली पाठे माशाल्लाह। दुआ सुआ माशाल्लाह सुनती पई है ये जनाब। चेक करो छिकी 6 दांद जनाब, दुए सूए इस टाइम जनाब मौजूद खलोती है ये जनाब माशाल्लाह। चेक करो बहुत प्यारी बकरी है। ये पहले नंबर जनाब आ गए। ये जनाब दूसरे नंबर से आ गए पहले पाठे जनाब, पहला वारा माशाल्लाह सुनती पे 4 दांत माशाल्लाह, बहुत ही कमाल की पाठे जनाब, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी लंबाई कलर क्वालिटी माशाल्लाह। ये भी जनाब सुवन तैयार है जनाब, बिल्कुल कम टाइम लेंदे सुवन। बाकी माशाल्लाह बकरी के कद जिसामत कलर क्वालिटी बहुत कमाल है। नकौड़ा फेस तोता फेस पाठे माशाल्लाह, पहले वारे च फुल सैस। बाकी जनाब कलर चेक करो माशाल्लाह, बेहतरीन कलर है, बेहतरीन खूबसूरत कलर है माशाल्लाह। बाकी नाक नकौड़ा भी माशाल्लाह बड़ा प्यारा माशाल्लाह, चिट्टी अख बेहतरीन जनाब, अख चे और कान भी लंबे तो चौड़े खूबसूरत कन्ने चे। बाकी माशाल्लाह बहुत कमाल का जानवर है जनाब। चौगी 4 दांत चेक कर लो तसली ना, बाकी 4 दांत की गारंटी हो सी जनाब। 65 हज़ार बकरियाँ लागे सन, 65 हज़ार। अगर लाट ले सो दो में कट्ठियाँ ले सो 65 हज़ार ले सो, अगर अलग ले सो जनाब उन्होंने रेट बाद घट है।